हाय गाइस, आज मैं एक ब्लूटूथ बनाने जा रहा हूँ। ब्लूटूथ चार्जिंग कनेक्टर वो टूट चुका है, वो चेंज करने जा रहा हूँ। ये वाला इसकी बोर्ड आप लोग देख सकते हैं। ये रही इसकी बोर्ड। देखिए दोस्तों, ये मैं चार्जिंग कनेक्टर बैठाने जा रहा हूँ। इस पर मैंने 2 जंपर वायर मारे हैं, एक पॉजिटिव और एक नेगेटिव। वो इसलिए क्योंकि इस साइज़ की कनेक्टर मिल ही नहीं रही थी, तो मैं ये एडजस्ट करके लगा रहा हूँ। ठीक है, तो आप देख सकते हैं ये मैं कनेक्टर अभी लगाने जा रहा हूँ। चलिए देखिए, ये रेड लाइट जल रहा है, मतलब ये चार्जर लीक। ठीक है दोस्तों, तो ऐसे करके हम लोग ब्लूटूथ चार्जिंग जो है वो एडजस्ट करके लगा सकते हैं। ठीक है, अगले वीडियो में मैं आपको और भी बहुत कुछ दिखाऊंगा, और अगर हो सके तो आप लोग भी कुछ मुझे एडवाइस कीजिए, कुछ सजेस्ट कीजिए, कुछ आइडिया दीजिए ताकि मैं कुछ नया वीडियो बना सकूं। ठीक है, तब तक के लिए टाटा बाय बाय।